तो हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आज आप सभी। तो गाइस आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के लिए 20+ साउंड इफेक्ट लाया हूँ। तो गाइस अगर आप भी साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं मेरी वीडियो के थ्रू। तो गाइस कुछ नहीं करना, आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस पर जाके क्लिक करो और ईजिली जाके डाउनलोड कर लो। नहीं तो मैं वीडियो के आगे डाल दूंगा, आप उधर से भी डाउनलोड कर सकते हो ईजिली। और मैं बहुत सारे बड़े बड़े यूट्यूबर्स की वीडियो कि जो साउंड इफेक्ट्स है ना वो लेकर आया हूँ आप सभी के लिए। अगर आप मेरी लास्ट तक वीडियो देखते हो ना तो बहुत सारे साउंड इफेक्ट ऐसे हैं जो आपने बहुत सारे बड़े यूट्यूबर्स की वीडियो में सुने होंगे। लाइक अमित बड़ाना, आशीष चंचलानी, बहुत बड़े यूट्यूबर्स की वीडियोस में अगर आपने देखा हो तो साउंड इफेक्ट कितने अच्छे अच्छे क्रेजी लगते हैं। तो वैसे मैं साउंड इफेक्ट आपके लिए लाया हूँ। जो मैंने साउंड इफेक्ट अपने वीडियो के आखिरी में लगाए हुए हैं उसमें मैंने 2-2 सेकंड का गैप छोड़ रखा है, जिससे कि आप वीडियो को ट्रिम करके आप अपने वीडियो में लगा सकते हैं साउंड इफेक्ट। तो गाइस आई होप आप सभी को ये साउंड इफेक्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छे और बहुत ही ज़्यादा क्रिएटिव लगे होंगे, क्योंकि ये साउंड इफेक्ट बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो गया था मेरे को लाने आप सभी के लिए। तो लेकिन मैं लेकर आया हूँ और आई होप आप सभी को अच्छे भी लगे हों। तो गाइस वीडियो पसंद आती है तो लाइक कर देना, हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब करके जो बेल वाला आइकन है उसको भी ऑल पे क्लिक कर देना। तो चलिए हम मिलेंगे एक और नई वीडियो में।